क्या होगा अगर आसमान से पानी की जगह डायमंड बरसे तो? जी हाँ दोस्तों, हमारे सोलर सिस्टम में जुपिटर यानी बृहस्पति और सैटर्न यानी शनि दो ऐसे प्लेनेट हैं जहाँ डायमंड की बारिश होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ के एनवायरनमेंट में सबसे ज्यादा मात्रा में गैस मौजूद है और वो है कार्बन। और मौसम में बदलाव के कारण जब इस कार्बन पर बिजली गिरती है तो वो ग्रेफाइट बन जाता है। इसके बाद एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से ये हीरे में तब्दील हो जाता है और बारिश के रूप में वहाँ गिरते हैं। दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि पृथ्वी का जुड़वा भाई किस ग्रह को कहा जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।